दोस्तों, राम राम भाई। सभी को स्वागत है मेरा एक और नई वीडियो में आप सभी का। तो आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं अपने नए हेलमेट की, LS2 का। अपना नया हेलमेट हम लेके आए थे कल, तो आज हम उसकी अनबॉक्सिंग करेंगे कि कैसा है कैसा नहीं है। बहुत दिनों से सोच रहे थे नया हेलमेट लाने के लिए। आपको बता दें, पहले हम ये वाला हेलमेट यूज़ कर रहे थे, लेकिन इसमें से थोड़ी प्रॉब्लम आ रही थी मेरे को। मैं बताऊंगा आपको वीडियो में, आपको भी समझ आ जाएगा वैसे जब जैसे जैसे आप ऑडियो और वीडियो सुनोगे। हालांकि बहुत अच्छा हेलमेट है, सब चीज़ है, लेकिन उस टाइम पे जिस टाइम पे मैंने हेलमेट लिया था ना, तो इसकी पैडिंग बहुत टाइट थी। मतलब मैंने साइज़ बड़ा ले लिया था इसका, लेकिन अब पैडिंग वगैरह यार चेंज करना, वो सब चेंज करना ना, वो इसमें ना एयर इनटेक बहुत ज़्यादा हो रही थी, तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही थी मेरे को ब्लॉगिंग करने में, सब चीज़ में। फिर सोचा है कि यार नया हेलमेट लिया जाए, तो अब हम फाइनली लेके आए हैं एक अपना LS2 का हेलमेट। इसकी अब अनबॉक्सिंग करते हैं आपके सामने और आपको दिखाते हैं कि हेलमेट कैसा है। भाई क्या क्या आता है इसके अंदर। एक ये इस तरीके के बैग में आता है, पैकिंग है, ये बॉक्स है। LS2 आपको भी पता है, इंटरनेशनल ब्रांड है, और इस ब्रांड पे तो हम वो कर ही नहीं सकते, आप सभी जानते हैं। काफ़ी अच्छा बैग आया है वैसे इसके साथ। ऐसा कुछ करके हेलमेट आया है ये अपना, ये देखिए। इतना प्यारा हेलमेट है भाई। सबसे पहले इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं, उसके बारे में इसकी सारी जानकारी देते हैं आपको। ये देखिए, तो इसमें हमको मिलता है, ये देखो, बढ़िया हमको इसमें पैडिंग मिल जाती है, चिन कवर मिल जाता है, जो मेन होता है चिन कवर अपना बाइक वगैरह यूज़ करने के लिए, और रिमूवेबल सारी पैडिंग है, सब चीज़ है। सिंगल वाइजर के साथ आता है ये। बाकी यार मेरे को ना थोड़ी सोबर चीज़ अच्छी लगती है। सोबर मतलब मीन्स जैसे कोई ग्राफिक वगैरह नहीं है। बाकी अपनी 3 जगह ब्रांडिंग है LS2 की। LS2 का ब्रांड तो आपको सबको पता ही है। ये आपको यहाँ पे वेंट मिल जाते हैं, जो कि हमारे किसी काम के नहीं है, हम इनको बंद रखते हैं। एक वेंट ये मिलता है, ठीक है जी, और एक वेंट ये मिलता है पीछे के लिए। ये 3 वेंट मिल जाते हैं इसमें। बाकी काफ़ी अच्छा हेलमेट है, सब चीज़ है। आपको ट्राई करके दिखाता हूँ मैं एक बार। तो मेरी आवाज़ आ ही रही होगी आप सभी को। तो ऐसा कुछ करके इसका लुक आता है। और काफ़ी अच्छा हेलमेट है लिटरली। मतलब फिटिंग इतनी प्यारी है ना, ये हिल रहा है ना कुछ है। और ये वाला ना मेरा बहुत ज़्यादा लूज हो गया था, बहुत प्रॉब्लम हो रही थी मेरे को। तो अब इसमें आराम से अपना वो लगाते हैं। इसमें अपने हमको माउंट वगैरह लगाना है। ये मैंने एक माउंट मंगा रखा है एक्शन प्रो का। ये माउंट वगैरह यहाँ लगाते हैं GoPro के लिए। और इसको पहले रेडी करते हैं, इसमें माइक वाइक इंस्टॉल करते हैं, सारी चीज़ें इसमें एक बार इंस्टॉल करके उसके बाद हम आपको इसका रिव्यू देते हैं। बाकी इसके साथ यार कुछ सामान और भी आया है शायद। इसका पिन लॉक भी आया होगा, हाँ ये रहा। इसके साथ ये पिन लॉक भी आते हैं, जिसको आप लोग एंटी फॉग भी बोल देते हो। ये रहा। तो ये पिन लॉक अभी हमें लगाने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पे अंदर लग जाता है ये। अभी लगाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि सर्दियाँ नहीं है ना। सर्दियों में काम आता है क्योंकि फॉग नहीं जमती है आपके मिरर पर। हम जो सांस लेते हैं, कुछ भी लेते हैं, तो फॉग नहीं जमती है। तो काफ़ी अच्छी चीज़ है सर्दियों के लिए। बाकी अभी हमें लगाने की ज़रूरत नहीं है इसमें, क्योंकि गर्मियाँ है, तो कोई फ़ायदा नहीं है। बाकी एक बार इसमें ना मैं अपना माउंट वगैरह और ये माइक वगैरह सेट कर लेता हूँ, उसके बाद आपको इसका दिखाता हूँ कि माउंट इसका कैसे वो हुआ है, कैसे लगा है। चलो फिर आपको इसका रिव्यू भी देंगे बाइक पे चल के। तो फाइनली हमारा सेटअप वो कंप्लीट है। GoPro हमने इस पे माउंट कर लिया है अपना, ये एक्शन प्रो का माउंट लगा लिया है इसमें। और ये दिख रहा है,
ये हमने अपना ऐसा सोनी का माइक भी हमने अपने इसमें फिट कर लिया है। अब इसका यार चल के ना रोड पे रिव्यू चेक करते हैं बस, और फिर आपको रिव्यू देते हैं कि फिर आप खुद ही कमेंट करके बताना कि उसमें उस हेलमेट में और इस हेलमेट में क्या फ़र्क था। बाकी हमारा सेटअप अब कंप्लीट है बिल्कुल, और आपसे मिलते हैं अब सीधे बाइक पर। ये दोस्तों तो आ गए हैं भाइयों हम अपने हेलमेट टेस्ट करने के लिए अपना। तो आप मेरे को बताना आपकी इसमें वॉइस कैसी आ रही है। बाकी यार ये माउंट वगैरह तो मैंने एकदम परफेक्ट ही सेट किया था। मेरे को ऐसा लग रहा है क्योंकि अंदर ना मेरे को खुद फील हो रहा है कि कोई भी हवा नहीं आ रही है, कोई भी नॉइज़ नहीं आ रही है। क्योंकि जो पहले वाला हेलमेट था ना उसमें अंदर विंड नॉइज़ भी आती थी और वैसे भी था, लेकिन इसमें बिल्कुल भी कुछ भी नहीं लग रहा है मेरे को कि विंड नॉइज़ आ रही हो। तो बाकी यार शॉप से ही निकल गए थे वीडियो बनाने के लिए, मतलब ना तो ग्लव्स वगैरह पहने थे ना कुछ और पहना था। टी शर्ट पहन रखी थी यार, कोई जैकेट वगैरह नहीं पहनी मैंने। किसी दिन तो इतना अच्छा लगता है राइड करके, सन निकल रहा है, मतलब शाम ही होने वाली है और इतना प्यारा लग रहा है कि बस पूछो मत भाई। मतलब राइड करके इतना अच्छा लगता है शाम को ना तो गर्मी लगती ना कुछ लगती, लिटरली मन करता है हाँ यार राइड करके मज़ा आ रहा है एकदम। बाकी भाइयों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो चैनल को। और बाकी हमारी फैमिली जैसे जैसे हमारे साथ जुड़ती हुई जा रही है वैसे वैसे उनको सारी चीज़ें दिखती हुई जाएंगी कि हम कैसे कैसे अपनी चीज़ों को आगे बढ़ा रहे हैं। तो जिस चीज़ में अगर आपको किसी भी चीज़ में कमी लगा करे ना यार तो प्लीज़ बता दिया करो कि ये चीज़ ऐसे सही नहीं है या ऐसे सही है, क्योंकि जब तक आप लोगों को नहीं बताओगे ना तब तक समझ में नहीं आएगा कि क्या चीज़ सही है और क्या चीज़ सही नहीं है। आप लोग बताओगे तभी मुझे सब पता लगेगा ना कि भाई ये चीज़ मेरे को अपग्रेड करनी चाहिए या इम्प्रूव करनी चाहिए। अब जैसे मेरे को धीरे धीरे लगा कि भैया हेलमेट में वो चीज़ विंड नॉइज़ की प्रॉब्लम थी, पहले से ही थी, लेकिन मैं कोशिश कर रहा था थोड़ी कोशिश करके वो नॉइज़ कम हो जाए या कुछ भी हो जाए। तो भाई मोटर व्लॉगिंग के लिए ना सबसे पहला वो है एक बेस्ट हेलमेट, एक अच्छा हेलमेट हो, अच्छा माइक हो और एक अच्छा कैमरा हो, तभी आपकी वॉइस और ये सारी चीज़ें बिल्कुल एकदम परफेक्ट आ सकती हैं। और बाकी भाई लोगों को आप ही बताओगे हमको कि कैसा लग रहा है कि कैसा नहीं लग रहा है। बाकी यार हेलमेट की परफॉर्मेंस अल्टीमेट है, हेलमेट में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, मैं रिकमेंडेड करता हूँ। मतलब रिकमेंडेड मैं ही तो क्या करूँगा यार, LS2 नामी ग्रामी कंपनी है, ऐसी बात नहीं है। जो राइडर कम्युनिटी से रखता है वो तो जानता ही होगा कि LS2 ब्रांड क्या है, LS2 क्या देता है। तो मुझे LS2 के बारे में ज़्यादा बताने की ज़रूरत है ही नहीं। बाकी बेस्ट है। बाकी मैं किसके पास से लेके आया था, मैं लेके आया था अपने विशाल भाई के पास से, जहाँ से मैं अपने राइडिंग गियर्स लेके आया था। उनकी शॉप का डिस्क्रिप्शन में मैं आपको वो दे दूँगा, एड्रेस, उनका फ़ोन नंबर वगैरह, ये सारी चीज़ें मैं उनका दे दूँगा आपको। तो वहाँ से जाके आप इसको परचेज़ कर सकते हैं। बाकी यार काफ़ी अच्छे प्राइस में मेरे को मिल गया था, आप सोच भी नहीं सकते उस प्राइस पॉइंट ऑफ व्यू में मेरे को ये मिला है। तो आप जाओगे आपको खुद ही इतना अच्छा प्राइस मिलेगा कि आप सोच भी नहीं सकते। और आप हमारा नाम लोगे और तो कुछ ना कुछ रिगार्ड आपका रहेगा ही रहेगा उस प्राइस पॉइंट ऑफ व्यू के बाद। जो आपको प्राइस भाई देंगे उसके बाद आपका रिगार्ड रहेगा ही रहेगा। पर बाकी अगर भाई बढ़िया रेंज में चाहिए तो भाई के पास चले जाओ, कोई दिक्कत नहीं है, आपको अच्छी उसमें मिलेगा रेंज में और अच्छे प्राइस में मिलेगा। सबसे बड़ी बात मेरे को लिटरली बहुत अच्छा प्राइस मिला है, दिल्ली से भी अच्छा, आप यकीन करना, दिल्ली से भी अच्छा प्राइस। वरना मैंने काफ़ी जगह रेट ट्राई किया है इस चीज़ का, लेकिन अच्छा रेट मिला है मेरे को लिटरली। बाकी भाई इस पर अपने चैनल वगैरह का नाम लिखवाते हैं थोड़ा सा, इस पर अभी तो थोड़ा न्यूड है ये, थोड़ा इस पर कुछ लिखवाते हैं, फिर आपको इसकी फाइनल लुक देते हैं कि कैसी आ रही है। चलो This ain't what you want. This ain't
Who alive can't put me in a box. I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames, I whip it up, you just gotta hand me the rock. Take a seat, you cannot stand it. All I know, the flow harder than a Scotch bunny. Don't try studying me, you cannot manage. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.